वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज देखो हम जैसे मिलिट्री एरिया आए थे घूमने, हम इस भाई की बंदी से मिलने आए थे। देखो गाइस भाई हम इस बंदी से मिलने आए थे। ये देखो ये देख सकते हो आप यार। ये तो गाइस आप देख सकते हो इसको अपनी बंदी का घर मिल चुका है। अब ये मोड़ रहा है, ये देखो ये मोड़ रहा है। ये देखो केवी नंबर 2 यहाँ का फेमस स्कूल। ये रहा इसकी बंदी का घर, दिखाता हूँ अभी मैं आपको। ये वाला है, ये देख सकते हो आप। ये रहा, ये देखो घर। अबे साले चैनल पे डालूंगा ना।